चैनल। आज मैं आई हूँ मंदनगढ़। यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा रिसोर्ट है और इट्स फुल्ली क्लोज टू नेचर। यहाँ पे नदी का आवाज़ आ रहा है मुझे। मेरे रूम के बाहर एक नदी बह रही है। इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल प्लेस एंड दिस इज़ माई रूम दोस्तों, अ स्मॉल क्यूट रूम। मुझे ये जगह बहुत प्यारी लग रही है। छोटा सा कॉटेज रूम है। It's a beautiful place to stay. I will let you know the name of this resort very soon. It's called Blue Green Exotica. Yes, Blue Green Exotica is the name of my resort today. दोस्तों बहुत ही प्यारा सा प्लेस है। पूरा जंगल के अंदर रिसॉर्ट है।